नमस्कार दोस्तों, मैं आपका नरेंद्र सैनी फ्रॉम आरोग्य अमृत। आज हम बात करेंगे जैसे खांसी, सूखी खांसी, मलगम वाली खांसी और गले में खराश और जुकाम नज़ला ये सब रहता है। लोगों को पुरानी से पुरानी खांसी रहती है, तो आज हम लाए हैं डाबर का शीतलोपलादी चूर्ण। ये गुनगुने पानी के साथ लीजिए आप और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये देसी है। और बाकी आप चिकित्सक के निर्देश अनुसार ले सकते हैं। कि कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेज सकते हैं दोस्तों। बाकी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद।